ये है मगरमच्छ की शीला। मेरा मतलब ये है फ्लोवर बर्ड। लेकिन जिस तरह से हमारी शीला दीदी घर की सफाई करती है ना, उसी तरह ये बर्ड भी मगरमच्छ के दांतों की सफाई करता है। मगर क्यों? काहे? तो सुनो, दरअसल शिकार करने की वजह से मगरमच्छ के दांतों में जानवरों का घुस जाता है मांस, और अगर उस मगरमच्छ के मुंह में फंसे मांस को लंबे समय तक ना निकाला जाए तो मगरमच्छ के दांतों में इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाते हैं, और उसकी वजह से अच्छे खासे दांतों वाला ऐसा मगरमच्छ भी ऐसा हो सकता है। अबे साले मतलब तो इसी वजह से शिकार करने के बाद मगरमच्छ इस तरह से अपना मुंह खुला करके बैठ जाते हैं, जिसके बाद बहुत सारी भूखी फ्लोवर बर्ड यहाँ पर आकर मगरमच्छ के मुंह में घुस जाती है और उसके दांतों में फंसे मांस को खाने लगती है।